हमारे आपका समय दिया, आप बिराजे, जल्दी बिराजे आप। राजीव गांधी युवा मित्र जो लगाए थे 5000, आज ये युवाओं की बात कर रहे हैं, महिलाओं की बात कर रहे हैं। आज युवा वहां पर 20 दिन से भटक रहा है, खाने के लिए रोटी नहीं मिल रही है, नहाने के लिए कपड़े नहीं है, एक ही ड्रेस में आए, सोने के लिए ओढ़ने के लिए बिस्तर नहीं है, महिला बच्चा लेके आई है, लेकिन आपने उनको हटाने का काम किया। वो सरकार की योजनाओं को घर घर तक पहुंचा रहे थे, उनको फायदा दिला रहे थे, बोले केंद्र सरकार की योजना हो, बोले राज्य सरकार की योजना हो। अरे काय के कार्यकर्ता थे वो, तो सभी सरकार की योजना घर घर तक पहुंचा रहे थे। लेकिन आपकी सरकार में पंचायत सहायक जो लगे थे उनको हमारी सरकार ने नहीं हटाया, उनको और नियमित किया। ये है कांग्रेस सरकार, ये दिखती है आपकी सोच। और कांग्रेस की सोच क्या है? आप युवाओं के कितने हितैषी हैं? मैं कहना चाहूंगा